अरे चुटकी, देखो मैंने तुम्हारे लिए क्या लाया है। पैसा डबल करने वाला मशीन लाया है। जैसे इसमें डब्बे को डालूंगा, देखना डबल हो जाएगा। देखी, तुम्हारे सामने डबल हुआ ना। ले जाओ इसे, तुम कुछ नहीं होता है, तुम मुझे बेवकूफ बना रहे हो। ले जाओ इसे यहाँ से। अच्छा रुको, मैं तुझे अभी दिखलाता हूँ। मैं पैसों को डालूंगा तो देखना डबल हो जाएगा। पैसा है, डाल दिया ना, देखना अभी तुम्हारे सामने डबल हो जाएगा। देखी, डबल हो गया ना। सच बोल रहे थे डबल होगा। लो मेरा पैसा डबल कर दो। अब लो, डबल कर देता हूँ। देखो उसमें क्या है, अभी मैं आया। अब मैं अपने पैसे निकाल लेती हूँ। पैसा मेरा डबल। अरे मेरा पैसा, अच्छा